अस्सलामुअलैकुम टू माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट निम्रा और वेलकम करती हूं आपका अपने चैनल निम्राज डाइनर्स में। आज मैं एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ आई हूं जो है टर्किश हलवा, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और खाने में भी लाजवाब है। और मुझे उम्मीद है कि आपको भी आज की ये मेरी रेसिपी पसंद आएगी। बहुत ही झटपट सी तैयार होने वाली रेसिपी है और इस रेसिपी के लिए सिर्फ 4 to 5 इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं। तो फिर चलिए अब इंतज़ार किस बात का, अब हम बनाना शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है पैन और इसमें हम ऐड कर लेते हैं 2 कप्स तेल ले लिए हैं मैंने। और अब हम इसको मीडियम फ्लेम में ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। तो मेरी रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोगों से एक पार्ट भी मिस ना हो और आप लोग भी इस रेसिपी को ईज़िली अपने घर पर बना लें। इस रेसिपी में बिल्कुल भी कुछ ज़्यादा कुक करने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमने इसमें तिल ही ड्राई रोस्ट कर लिए हैं और इसके बाद बाकी सब कुछ हमने मिक्सचर में मिक्स करना है। तो आप देखें अब हमारे तिल का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो अब हम फ्लेम ऑफ कर इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अभी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो अभी हम इसको रूम टेम्परेचर के लिए थोड़ी देर के लिए रेस्ट दे देते हैं। तो अब हमारे तिल रूम टेम्परेचर में आ चुके हैं। तो अब हम इसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेते हैं और इसको पाउडर फॉर्म में ले आएंगे। तो अब हम पाउडर फॉर्म में लाने के बाद इसको अब मिक्सचर में ऐड कर लेते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सी और टेस्टी रेसिपी होने वाली है। तो अब देखें अब हमने अपने सारे तिल को ग्राइंड कर लिया है, पाउडर फॉर्म में ले आए हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं इलायची पाउडर, ये मैंने ले लिया है 1 टेबल स्पून। अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं देसी घी, ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 टेबल स्पून। और साथ ही अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं ऑयल, ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 3 टेबल स्पून। उसके बाद अब हम अपना मिक्सचर स्टार्ट करते हैं और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने घर वालों से खूब दाद वसूल कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइए कि आपको आज की ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगे तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप लोग और भी न्यू रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो फिर मेरे चैनल पर कमेंट करें और मज़ेदार सी रेसिपीज़ एंजॉय करें। तो आप देखें अब ये बिल्कुल सॉलिड फॉर्म में आ चुका है। अब हमने इसको लिक्विड और सॉलिड फॉर्म में लाना है। तो अभी हमारा बैटर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर अब हम ले लेते हैं बाउल और इसमें ऐड कर लेते हैं 1 कप मिल्क पाउडर। आप कोई भी मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। और हाफ कप अब हम इसमें आइसिंग शुगर ऐड कर लेंगे। और जो अब हमने अपना मिक्सचर रेडी किया था टर्किश हलवा बनाने के लिए, ये अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्योंकि अभी हमने इसमें मिल्क पाउडर और आइसिंग शुगर ऐड किया है तो पहले अब हम इसको स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर इसके बाद हम इसको हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि एक मज़ेदार से इसका फ्लेवर बन सके। तो अब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब बस इसमें हमने यही इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेते हैं और अब तकरीबन ये हमारी रेसिपी डन हो चुकी है। अब बस अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर इसके बाद हम इसको मोल्ड में ऐड करेंगे। तो अब यहाँ पर मैंने ले लिया है मोल्ड और अब हम इसको ऑयल की मदद से ब्रश से अच्छे से इसको ग्रीस कर लेते हैं ताकि अच्छे से ये हमारे जो टर्किश हलवा है ये सेट हो जाए। और अब हम इसके ऊपर बटर पेपर ऐड कर लेते हैं।
और बटर पेपर के ऊपर भी अच्छे से हम ब्रश की मदद से ग्रीसिंग कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं ड्राई फ्रूट। ये मैंने ले लिया है पिस्ता। आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। और अब हम इसमें साथ अपने टर्की शलवा का बैटर ऐड कर लेंगे और इसे हल्का हल्का से प्रेस करेंगे ताकि जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं वो इसके साथ सेट हो जाए और हमारे टर्की शलवा की भी एक अच्छी सी शेप निकल आए। अब हमने इसको अच्छे से सेट करना है और फिर इसके बाद अब ऊपर से भी हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर रहे हैं और इसको भी अब हल्का सा अब हम प्रेस कर लेंगे ताकि ड्राई फ्रूट इसमें अच्छे से सेट हो जाए। और फिर इसके बाद अब हम इसको 4 to 5 आवर्स के लिए या फिर आप फुल नाइट के लिए भी इसको फ्रिज पे रख सकते हैं ताकि ये सेट हो जाए। अब हम इस पर क्लिंक लगा लेंगे और फिर इसको हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे फ्रिज पे ताकि सेट हो जाए और उसके बाद मज़ेदार सा ये रेसिपी हम ट्राई कर सकें। इसकी फाइनल लुक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है और टेस्ट भी इसका लाजवाब है। तो हमने इसको फुल नाइट के लिए अब रख लिया है। तो अब देखिए अब ये हमारा टर्की शलवा बिल्कुल सेट हो चुका है। अब इसका क्लिंक रिमूव कर लेंगे और इसको अब हम मोल्ड से निकालेंगे। और आजकल आप लोगों का फीडबैक भी बहुत कम मिल रहा है तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा फीडबैक दें और मेरे चैनल के बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अब आप देख सकते हैं इसकी फाइनल लुक कितनी ज़्यादा मज़े की आई है और खाने में भी इतना ही ज़्यादा ये टेस्टी है। और अब आप इसकी जो भी शेप बनाना चाहते हैं आप इसको शेप पे कट कर लें। हम इसको अभी स्क्वायर फॉर्म में कट कर रहे हैं। ये बहुत हेल्दी टर्की शलवा है क्योंकि इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड हुए हुए हैं और साथ ही इसमें देसी घी भी है। तो बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। वैसे भी उन्हें स्वीट्स तो बहुत ज़्यादा पसंद होती हैं तो इसीलिए ये रेसिपी भी उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट भी है और मज़ेदार सा भी कि इसका एक बाइट लेते ही ज़्यादा मज़ा आ जाता है। तो लीजिए मज़ेदार सी आज की ये हमारी रेसिपी अब तैयार है और अब आप भी चलिए इसे ट्राई करें और रिव्यू दें। अगर आपको आज की ये हमारी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट कर मेरी हौसला अफजाई करें। अल्लाह हाफिज़।